गाइज अगर आप बिहार से हैं तो आपके भी स्मार्टफोन पर 6 अक्टूबर को इमरजेंसी अलर्ट मैसेज करके एक नोटिफिकेशन जरूर आया होगा। जाहिर सी बात है, इस तरह का नोटिफिकेशन देखने के बाद आप जरूर घबरा गए होंगे, कहीं आपका मोबाइल किसी ने हैक तो नहीं किया। तो गाइज आपको घबराने की जरूरत नहीं है। दरअसल नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एसोसिएशन के सहयोग से दूर संचार विभाग द्वारा सेल ब्रॉडकास्ट अलर्ट सिस्टम का एक टेस्टिंग किया गया है। इस टेस्टिंग का मकसद है किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन में लोगों को अलर्ट करना, ताकि इमरजेंसी में ज्यादा से ज्यादा लोगों की सुरक्षा की जा सके। बिहार के बाद यूपी में 10 अक्टूबर को, कर्नाटक में 12 अक्टूबर को और गुजरात में 16 अक्टूबर को यह टेस्टिंग किया जाएगा। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।